वालेकुम दोस्तों, AF बर्ड में खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम गर्मियों में परिंदों को होने वाले सब्ज़ रंग के लूज़ मोशन के बारे में बात करेंगे। परिंदों के लूज़ मोशन पर पहले भी एक वीडियो चैनल पर मौजूद है, नीचे डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो की लिंक भी आपको मिल जाएगी। उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो भी पसंद आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल वाले बटन को ज़रूर दबा लें ताकि आपको हमारी हर वीडियो बर वक्त मिल सके। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। गर्मियों में अगर आपके परिंदों को ग्रीन लूज़ मोशन लग जाए और उनका बर वक्त इलाज ना किया जाए तो परिंदे चंद दिनों में ही कमज़ोर होकर एक्सपायर हो जाते हैं, जिससे बहुत सारा नुकसान हो जाता है। सबसे पहले तो इस परिंदे को दूसरे परिंदों से अलग कर लें जिसको लूज़ मोशन लगे हों और किसी छोटे पिंजरे में रख लें ताकि किसी दूसरे परिंदे को ये बीमारी ना लग सके और इसका मुकम्मल इलाज किया जा सके। ऐसी सूरत में ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा धनिया देना बहुत मुफीद साबित हो सकता है और इस परिंदे के साथ साथ दूसरे परिंदों को भी धनिया गर्मियों में लाजमी देना चाहिए। और साथ साथ फ्लैजेल या एंटामिज़ोल सिरप का एक ढक्कन 1 लीटर पानी में इस परिंदे को और दूसरे परिंदे को भी हफ्ता में 2 बार ज़रूर इस्तेमाल करवाएं। बाज़ औक़ात बीमारी की वजह से हम अपने परिंदों को बहुत सारी ठंडी चीज़ें और ठंडी फीड देना शुरू कर देते हैं। अक्सर औक़ात वो भी नुकसान का बायस हो सकती हैं, इसलिए हस्बे ज़रूरत ही ठंडी चीज़ें इस्तेमाल करवानी चाहिए। ज़्यादा गर्मी के दिनों में अगर परिंदों को दिन में 3 मरतबा ताज़ा पानी दिया जाए और परिंदों को 25 से 28 डिग्री टेम्परेचर में रखा जाए और धनिया, पुदीना और मौसमी सब्ज़ियां और फल वगैरह को मद्देनज़र रखा जाए तो अल्लाह ताला के फजल से परिंदे कभी बीमार नहीं होते।